वालेकुम वेलकम टू माय चैनल शानदार जायका विद अलीशा आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी भिंडी की रेसिपी लेकर आई हूँ चिकन अचारी भिंडी बहुत मज़ेदार बनकर ये तैयार होती है मसालेदार चलिए आइए इसकी रेसिपी जो है स्टार्ट करते हैं जो समान दरकार था उसकी मैंने तैयारी कर ली है कटिंग वगैरह कर लिए चॉपिंग वगैरह जो करना था कर लिया चिकन को अच्छे से वॉश कर लिया भिंडी को भी कट कर लिया आप देख सकते हैं नाव बहुत ज़्यादा बड़ी कट की है मीडियम साइज़ की जो है इसकी कटिंग कर ली है कढ़ाई में ऑयल लेंगे इसको गर्म होने देंगे उसके बाद मैंने हाफ़ जो है अनियन इसमें शामिल कर दिए हैं इसको हल्का सा हम जो है वो फ्राई करेंगे अनियन को अच्छा सा गोल्डन सा हल्का सा गोल्डन कलर जब इसके ऊपर आना शुरू हो जाएगा हल्का सा जब गोल्डन कलर आना शुरू हो जाएगा इस पर हम चिकन शामिल कर देंगे ताकि जो चिकन की स्मेल है वो ख़त्म हो जाए और साथ में इसमें लहसुन अदरक भी शामिल करूँगी पहले चिकन को थोड़ा सा भून लेते हैं हम कलर चेंज होना शुरू हो जाएगा चिकन का जब बुनाई करेंगे तो इसके बाद हम इसमें जो है वो लहसुन अदरक शामिल कर देंगे अभी मैंने लहसुन का जो है वो पेस्ट शामिल किया है इसमें जब तक मैं इसकी बुनाई कर रही हूँ आप जल्दी से अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें बेल आइकन का बटन भी क्लिक कर दें ताकि जो भी मेरी आंदा नई वीडियो आएंगी वो आपको मिल जाएं जो भी कुकिंग करूँगी ताकि आपको कुकिंग में आसानी रहे इसकी बुनाई कर रहे हैं साथ साथ देख सकते हैं चिकन का कलर है जो चेंज हो चुका है और जो है वो लहसुन की भी फैल खुशबू अच्छे से आनी शुरू होगी इसमें नमक शामिल कर दिया है मैंने अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट अच्छे से इसको मिक्स करेंगे अच्छे से इसकी बुनाई करनी है ताकि चिकन की जो है स्मेल ना आए बिल्कुल भी इसके बाद मैं इसमें टमाटर और हरी मिर्चें कट करके रखी हुई थी वो शामिल कर दी है अच्छी सी ग्रेवी के लिए टमाटर अच्छे से छिलके उतार के रिमूव करके फिर शामिल किए छिलके जो है ये सेहत के लिए अच्छे नहीं होते कोशिश किया करें इसके छिलके उतार लिया करें ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसको हम सॉफ़्ट होने देंगे टमाटरों को और हम दही में जो है स्पाइसेस ऐड कर लेंगे दही में स्पाइसेस ऐड करने से जो है वो अच्छा सा मसाले जो जलते नहीं उनका अच्छा सा फ्लेवर आता है और दही भी फटता नहीं है इसमें कैप्शन में मिल जाएंगे बेसिक से मसाले आपको कोई बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं है घर में मौजूद स्पाइसीज से आप इसको तैयार कर लेंगे मज़ेदार किस्म की अचारी भिंडी इनको अच्छे से मिक्स करेंगे हम बहुत सिंपल और जल्दी बनकर ये तैयार हो जाती है रेसिपी टमाटर जब सॉफ़्ट हो चुके हैं तो मैंने दही में जो है मसाले मिक्स किए थे वो शामिल कर दिए हैं और उनको शामिल करने के बाद अच्छे से मिक्स करूँगी ये देखते हैं कितना अच्छा सा इसका जो है मसाला तैयार हो चुका है मौसम भी ऐसा चल रहा है दोपहर में बहुत अच्छी लगती है तंदूरी रोटी के साथ साथ लस्सी का गलास मसालों का भी अच्छे से जो है बुनाई हो जाएगी साइडों से उठाते जाएंगे साथ साथ ताकि जले ना साइडों से इसमें जो है मैंने कश्मीरी रेड चिली पाउडर शामिल किया है कलर के लिए अच्छा सा इसका ताकि कलर आ जाए अच्छे से मिक्स करेंगे इसको ये देखें कलर आना कितना अच्छा सा शुरू हो गया है ये स्पाइसी नहीं होती लेकिन कलर के लिए हांडी का कलर इससे बहुत ज़्यादा अच्छा रेड कलर की जो है अच्छी सी हमारी जो है हांडी बनकर तैयार होती है कलर के लिए शामिल कर रही हूँ स्पाइस नहीं होती ये ज़्यादा इसमें मैंने जो है वो उसके बाद अचारी जो है मसाला शामिल कर दिया है आप घर में मौजूद जो अचार होता है उसमें से मसाला निकाल के शामिल कर सकते हैं अगर ना हो तो आप जो बाज़ार से चारी मसाला मिलता है चारिय गोश्त मसाला वो भी शामिल कर सकते हैं वन टेबल स्पून इसके बाद जो भिंडी कट की थी उसको शामिल करने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे ये थोड़ी लेस छोड़ेगी भिंडी तो इसमें मैंने हरी मिर्ची भी शामिल की हुई थी और साथ ही जो है वो जो हमने अनियन कट करके रखे थे हाफ छोड़े थे वो शामिल कर दूँगी अभी थोड़ी थोड़ी ये लेस छोड़ेगी इसको कुछ देर हम बुनाई करेंगे उसके बाद इसको हल्की आंच पे पंद्रह मिनट के लिए दम पे रख देंगे तो ये बेहतरीन किस्म की जो है हमारी अचारी चिकन भिंडी जो है वो बनकर तैयार हो जाएगी मज़ेदार किस्म की आप किस को तंदूरी रोटी के साथ इंजॉय कर सकते हैं लंच में बहुत नियमी लगती है अच्छे से इसको मिक्स करना है ये देखें हल्की हल्की जो है इसमें लेस आनी शुरू हो चुकी है ताज़ा भिंडी अच्छी बनती है कोशिश किया करें कि ताज़ा भिंडी हो अगर बासी भिंडी होगी तो उसको जो है वो ज़्यादा लेस छोड़ती है और वो जायका भी अच्छा नहीं होता फ्रेश भिंडी लें आप कुकिंग के लिए भिंडी को पहले अच्छे से वॉश करके खुशक कर लें फिर उसकी कटिंग करें अगर कटिंग कर, कटिंग करके उसको वॉश करेंगे तो वो जो है वो ख़राब हो जाएगी बिल्कुल लेस तार सी भिंडी तैयार होगी उसकी लेस ख़त्म नहीं होगी तो खुश करके पहले अच्छे से वॉश करके खुशक करके फिर उसको जो है वो धोएं। इसमें नमक चेक कर लें हल्का सा जो है अकॉर्डिंग जितना आपको टेस्ट के हिसाब से इसमें शामिल कर दें अब मैंने इसको दम पे छोड़ दी है हल्की पे ये देख सकते हैं आप बेहतरीन किस्म की हमारी जो है वो अचारी चिकन भिंडी बनकर तैयार हो चुकी है अच्छे से मिक्स करेंगे इसको ये देख सकते हैं आप इसकी लुक चेक करें और इसको हम अब सर्व करेंगे मज़ेदार किस्म की चिकन अचारी भिंडी बनकर तैयार हो चुकी है आप इसको इंजॉय करें लंच में और बेहतरीन टाइम है जो है भिंडी लंच में बेहतरीन रहती है आपको आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताया करें वीडियो को लाइक कर दें चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को शेयर कर दें अल्लाह हाफिज़